हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो दोस्तों, आप सभी के लिए आरआरसी की तरफ से एक बड़ा नोटिफिकेशन लेके आया हूँ। और जैसा कि आप लोगों को पता है, शिफ्ट 1 का जो एग्ज़ाम था वो कैंसिल हो गया था। 12 तारीख का डेट जो एग्ज़ाम होने वाला था फर्स्ट शिफ्ट का, और उसी को लेके एक नोटिफिकेशन आया हुआ है। विभिन्न एनटीपीसी और स्नातक पुरुष पदों के लिए जो भर्ती के लिए परीक्षाएं जारी कर दी गई थी। 12/8/2022 को आयोजित टेस्ट के लिए परीक्षा के लिए जो सूचना, जो शिफ्ट 1 का जो दोस्तों पेपर कैंसिल हो गया था, उसका डेट रीशेड्यूल जारी कर दिया गया है। और उन्हीं बच्चों का दोबारा से उन्हीं बच्चों का एग्ज़ाम होगा दोस्तों, जो उस दिन पेपर नहीं दे पाए थे और जिन बच्चों का पेपर उस दिन मिस हो गया था। तो गाइज़, उसके लिए एक नोटिफिकेशन निकल के आ रहा है और ये नोटिफिकेशन साफ साफ दिया हुआ है। 12/8/2022 को आयोजित टेस्ट कौशल परीक्षा के लिए जो रद्द कर दिया गया था, 12 अगस्त के आयोजित एग्ज़ाम कंप्यूटर आधारित टेस्ट के लिए उनका जो एग्ज़ाम होगा वो 27 तारीख 8वां महीना 2022 को एग्ज़ाम करा दिया जाएगा उन्हीं बच्चों का जिनका एग्ज़ाम कैंसिल हो गया था, रद्द हो गया था दोस्तों। इनमें साफ साफ दिया हुआ है उसी बच्चों को दोबारा से एग्ज़ाम होने वाला है। 27 तारीख 8वां महीना 2022 को आयोजित किया जाएगा। और जैसा कि आपको पता है, एग्ज़ाम से 4 दिन पहले और आपको एडमिट कार्ड जारी कर दिया जाएगा और 19/8/2022 तक वेबसाइट पे लिंक उपलब्ध करा दिया जाएगा दोस्तों। आप उस लिंक स्टेटस पे जाके अपना शहर सिटी इन्फॉर्मेशन चेक कर सकते हैं और किसी भी जानकारी के लिए आप आरआरबी की साइट पे जाके इंक्वायरी ले सकते हैं दोस्तों। तो गाइज़, ये रेलवे की तरफ से एक बड़ा नोटिफिकेशन निकल के आ रहा है उन बच्चों के लिए जिसका पेपर मिस हो गया था और वो जिसने पेपर नहीं दे पाया था। तो गाइज़, ये आपके लिए बड़ा अपडेट है। तो गाइज़, ऐसे ही हम अपडेट आपके सामने लाते रहेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छे से अपडेट के साथ। अब तक के लिए जय हिंद।